हेलो दोस्तों, आप सबका मेरा चैनल अपना अर्थ में स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानेंगे हमें छींक क्यों आती है। दोस्तों, छींक को लेकर बहुत सारे अंधविश्वास हैं। कोई छींक आना शुभ समझते हैं तो कोई छींक आना अशुभ समझते हैं। लेकिन साइंस के अनुसार छींक आना हमारे बॉडी का एक रिफ्लेक्स एक्शन है, जिसमें हमारे लंग्स में भरी हुई हवा तेजी के साथ हमारे नाक और मुंह से बाहर निकलती है। दोस्तों, साइंस के अनुसार छींक आने के बहुत सारे रीजन हैं। जैसे कि हम जानते हैं, हमारे नाक में म्यूकस झिल्ली होती है। जब म्यूकस झिल्ली में किसी कारणवश सूजन आ जाती है तो हमारे नाक के झिल्ली में खुजलाहट होने लगती है, जिस खुजलाहट के कारण हमें छींक आती है। इसका कारण बहुत सारे हैं। पहला कारण, कभी कभी हम लोगों को जुखाम या किसी प्रकार का एलर्जी हो जाता है, जिस कारण हमारे नाक की झिल्ली में खुजलाहट आती है और हमें छींक आ जाता है। दोस्तों, दूसरा कारण यह है कि कभी कभी हमारे नाक के झिल्ली में धूल के कण चले जाते हैं, जिस कारण नाक के झिल्ली में खुजली होने लगती है। तो इस धूल के कण को बाहर निकालने के लिए भी हम छींक आती है। दोस्तों, तीसरा कारण यह है, कभी कभी तेज प्रकाश के कारण आंख के रेटिना से ब्रेन तक जाने वाली ऑप्टिक नर्व ज़्यादा उत्तेजित हो जाती है, जिस कारण हमें छींक आ जाती है। यानी हम लोग आसान भाषा में समझें तो म्यूकस झिल्ली में खुजली करने वाले पदार्थ को हवा के एक तेज झटके से बाहर निकालने की प्रक्रिया को छींक कहते हैं। आपको यह बात जानकर आश्चर्य होगा कि छींक के समय हमारे नाक से निकलने वाली हवा की गति 150 किलोमीटर प्रति घंटे तक हो सकती है। दोस्तों, अब हम लोग समझ सकते हैं कि छींक आना हमारे बॉडी का एक रिफ्लेक्स एक्शन है, न कि कोई शुभ या अशुभ संदेश। यह सिर्फ एक अंधविश्वास एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक बताया जा रहा है, जो कि गलत अवधारणा है। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट कर अपना विचार जरूर बताएं।